फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं जोशीना के बारे में, जो कि हमारा है हमदर्द कंपनी का। हमदर्द जोशीना के बारे में आज हम जानेंगे, इसके यूजेस, बेनिफिट्स, कहाँ कहाँ हम इसको यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं और इसका रेट लिस्ट। तो चलिए आइए जानते हैं हमदर्द जोशीना के बारे में। दोस्तों, जो हमारा हमदर्द जोशीना है ये हम मेनली कोल्ड और कफ के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि सर्दियों में खांसी जुकाम हो जाता है, उसके लिए बहुत मेनली यूज़ किया जाता है और सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल भी है। तो जानते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले हम इसमें मेन पॉइंट्स देख लेते हैं, मेन इंग्रेडिएंट्स जो इसमें मिले हुए हैं उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं तुलसी। तुलसी दोस्तों, आप जानते ही हैं कि ये हमारे सर्दियों में कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, कितनी यूज़फुल रहती है। दोस्तों, जो तुलसी होती है वो हमारे कोल्ड और कफ को सीज़न चेंज होने के ड्यूरिंग बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। इसके बाद आती है मुलेठी। जो मुलेठी है वो हमारे थ्रोट इरिटेशन यानी कि गले में जो हमारे खराश होती है उसको दूर करने के लिए काम आती है। इसके बाद है अमलतास। जो अमलतास है वो हमारे कफ से रिलीफ दिलाता है और हमारे चेस्ट में जो कंजेशन होता है, खिंचावपन होता है, उसको दूर करता है। उसके बाद जो उनाब है वो भी हमारे कफ को रिलीफ करने के लिए काम आता है और हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को साफ रखता है। इसके बाद है सपल स्तन। सपल स्तन जो है वो हमारे कफ को रिलीव करता है और हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ठीक करता है, जैसे कि हमारा उनाब करता है। दोस्तों, जो ये 5 इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको भी बताए हैं ये सबसे ज़्यादा यूज़फुल हैं हमदर्द जोशीना के अंदर। यही सबसे ज़्यादा बेनिफिट अपने दिखाते हैं। जो हमारा हमदर्द जोशीना है ये हमारा यूज़ किया जाता है सबसे ज़्यादा मेनली विंटर सीज़न में। विंटर सीज़न में क्या होता है कि खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा बढ़ता है और इसके बढ़ने की वजह से लोग बहुत परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, मेरी अगर आप बात माने तो आप आए यूज़ कर सकते हैं हमदर्द जोशीना। बहुत मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि इसको अगर आप 2 से 3 दिन रेगुलर भी पिएंगे तो आपका खांसी जुकाम दर्द सब ठीक हो जाएगा। अगर आप इसको लेते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट होने वाला है दोस्तों। तो आप ये बिल्कुल ट्राई करके देखें। दोस्तों, जो हमारी खांसी जुकाम, गले में दर्द होना या फिर हमें सर्दी लग जाना, छींकें आना सर्दियों में, ये सब चीज़ें हमदर्द जोशीना को यूज़ करने से दूर हो सकती हैं। तो दोस्तों, आप इस हमदर्द जोशीना को यूज़ करके देखें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको इससे रिलीफ मिला है या नहीं मिला है। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नई नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद बेल आइकन पे क्लिक करके आप अपने हर एक नोटिफिकेशन को पा सकते हैं। तो दोस्तों, जो हमदर्द जोशीना है ये हमारा 108 रुपीज़ की बॉटल है मेरे पास अभी। मैं इसको यूज़ कर रही हूँ और मैं इसको हर विंटर सीजन में यूज़ करती हूँ दोस्तों। तो आप भी एक बार यूज़ करके देखिए और इसके बेनिफिट्स यानी कि इसके लाभ उठाइए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। एक बार हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।